نحمده ونصلي على رسوله الكريم الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقيم الصلاة وآت الزكاة صدق الله العلي العظيم فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين اللہ رب العزت جل وعلا کی حمد و ثنا درود و سلام رحمت للعالمین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پیش کرنے کے بعد سامعین ناظرین گزشتہ جمعوں کی طرح الحاج بھائی محمد ایوب صاحب جو ہمارا ہر جمعہ پیغام عشق رسول پیغام قرآن اور اللہ کا پیارا پیارا فرمان اپنے نیٹ ورک کے تھرو پوری دنیا میں جو رابطے سے رابطہ ہوتا ہے جو پھیلتا ہے میں ان کا شکر گزار ہوں اللہ ان کو صحت کامل صحت کلی عطا فرمائے اور علی حجویری مسجد جو ہمارے بھائی الحاج محمد افضل بٹ قادری مرحوم نے ارادہ کیا اور اس میں بھائی چودھری افضل صاحب اور الحاج ایوب صاحب ناچیز صاحبزادہ محمد رفیع چشتی اور وہ دنیا سے تشریف لے گئے پھر اس کے بعد ان کے صاحبزادگان عرفان افضل بٹ عثمان افضل بٹ عمران افضل بٹ جو ہم سب مل کے علی حجویری مسجد کا سلسلہ جو ہے چلا رہے ہیں ویسے تو اللہ کا گھر ہے وہ مسبب الاسباب ہے لیکن تھوڑا سا اس مولا نے اپنے بندوں کو حصہ دیا ہوا ہے تھوڑی بہت ہی کوشش جیسے میں ہر جمعے کو آتا ہوں ایک وعدہ تھا ان کے ساتھ جب اس ملک میں میں ہوں گا تو انشاءاللہ علی حجویری مسجد میں جمعہ کی جو ڈیوٹی ہے وہ خدمت سر انجام دوں گا رضاء خدا اور رضاء مصطفیٰ کے لیے اللہ نے مجھے بھی بہت نوازا ہے اللہ سب کو نوازے دین کا صدقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ اللہ سب پہ اپنا فضل و کرم فرمائے گزشتہ بھی میں نے اللہ کی عبادت یعنی نماز جو اللہ کا فریضہ ہے اس کے متعلق عرض کیا آج بھی اسی کے متعلق عرض کریں گے اور ہم دعا کریں گے اللہ بمیں مجھے سب کو رب العالمین جل وعلا کی بارگاہ میں جھکنے کی نماز پڑھنے کی خشوع و خضوع کے ساتھ توفیق رفیق عطا فرمائے یعنی نماز ایک ایسا فریضہ ہے جو کسی بھی حالت میں معافی نہیں ہے قبر میں حشر میں کام آئے گی نبی مکرم شفیع محتشم علیہ السلام کا کلمہ طیبہ پڑھنے والے امتی مسلمان پوری کائنات عالم میں جہاں جہاں بس رہے ہیں ہر ایک پر اللہ کا یہ فرض ہے ادا کرتے ہیں جن کو اللہ نے توفیق عطا فرمائی نیک عمل جو بھی کرتا ہے اس کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتا اس کے فضل کے بغیر نہیں ہو سکتا اس کا فضل ہے اس کا کرم ہے اور اس کی دی ہوئی توفیق جو ہم احکم الحاکمین کی کچہری میں اس کی بارگاہ میں پانچ وقت دن میں اور پھر جمعہ کے روز اجتماع کثیر مساجد میں جو ہم داخل ہوتے ہیں شامل ہوتے ہیں
अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है। नमाज सबका उम्मतों पर भी फर्ज थी, लेकिन सबका अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर जो इबादतें यानी नमाज जो फर्ज थी, तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की जो इबादत है नमाज, उसका मजमूआ हमारी नमाज है। यानी जितनी किसी पर जोहर, किसी पर असर, किसी पर मगरब नमाज फर्ज थी, यानी सारे नबियों का नबियों पर जो इबादत थी अल्लाह की तरफ से नमाज ज़रूरी, वो मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए अल्लाह ने तोहफा जो दिया, ये तमाम नबियों की इबादत का जो मजमूआ है। अब आप अंदाज़ा लगा लें, मसलन इसी को देख लें, अल्लाह ने 50 नमाजें अदा फरमाई, लेकिन बात बहुत तवील है, इशारा ही काफ़ी है कि 50 से 5 रह गई, और फिर पढ़ेंगे 5 रोज़ाना तो सवाब 50 का। फिर मिश्कात शरीफ की हदीस, हदीस पाक सरकार का इरशाद, वो जामे मस्जिद जहाँ 5 वक्त नमाज होती है और जुमा होता है, वहाँ एक नमाज अदा करें जमात के साथ 500 नमाज का सवाब। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम के गुलामों, अब अंदाज़ा लगाओ, यानी मस्जिदें हैं लेकिन सरकार ने इरशाद फरमाया वो जामिया मस्जिद जहाँ 5 वक्त नमाज और जुमा होता है उसमें एक नमाज पढ़े 500 नमाज का सवाब। फिर बैतुल मक़दस में एक नमाज पढ़ें 50,000 नमाजों का सवाब। फिर बैतुल्ला शरीफ में पढ़ें, जिसको अल्लाह का घर भी कहा जाता है, अल्लाह का से पाक है, लेकिन उसकी इबादत के लिए ये जो बनाया गया, इन्ना अव्वल बैतिन वुदिया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का मुबारक व हुदल लिल आलमीन, वो घर, उसमें एक नमाज अदा करें 1,00,000 नमाज का सवाब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर रहमत दो आलम सैयद दो आलम हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी शरीफ, सरकार ने फरमाया मेरी मस्जिद, मस्जिद नबवी, उसमें एक नमाज अदा करें 50,000 नमाजों का सवाब। अब देखो कहाँ 5 आम घर में पढ़ें तो 50 का सवाब, जामिया मस्जिद में पढ़ें 500 का सवाब, बैतुल मक़दस में पढ़ें 50,000 का सवाब, बैतुल्ला शरीफ में पढ़ें 1,00,000 का सवाब, और मस्जिद नबवी शरीफ में पढ़ें तो 50,000 नमाजों का सवाब। तो कोई बेवकूफ़ी होगा ना जो ना अदा करे। अल्लाह 5 वक्त हमें इबादत करने की, नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। ये अल्लाह की तरफ से आकल बालग जो इंसान है उन पर फ़र्ज है। अब अंदाज़ा लगाएं, जब हम नमाज पढ़ते हैं, मसलन फजर के वक़्त नमाज पढ़ना और इशा की नमाज पढ़ना, दरमियान में ज़ोर असर मगरब, रसूल कायनात फ़ख्र मौजूदात रहमत वाला नबी, करम वाला नबी, हरम वाला नबी, क्या खूबसूरत इरशाद फरमाते हैं। फरमाया ईशा की नमाज जमात के साथ पढ़ ली और फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ी। फरमाया ऐसा ही है जैसे सारी रात इबादत में उसने गुजारी।
एक वो आदमी नवाफिल पढ़ता रहे, इबादत में मशगूल रहे, ईशा के बाद फजर की रह गई, वो सारी रात सोया हुआ। उसके मुकाबले में ईशा जमात के साथ पढ़ी और सारी रात सोया रहा, फजर की जमात के साथ पढ़ ली तो मैं वो सारी रात ऐसे जैसे अल्लाह की इबादत में मशगूल रहा, नमाज में मशगूल रहा, जिक्र व फिक्र में मशगूल रहा। प्यारे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम वो भी इबादत फरमाते थे, वो भी नमाज पढ़ते थे, नवाफिल अदा करते थे। अंदाज़ा लगा लें नबी करीम अलैहिस्सलाम नवाफिल अदा करते हैं तो इतने कसरत से, इतनी कसरत से, इतना कुरान करीम की तलावत कसरत से करते हैं, सरकार के कदमाने मुबारक सोजश हो जाती। अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल मुज़म्मिलुकुम लैला इल्ला कलीला निस्फहु अव इन्कुस मिन्हु कलीला औ ज़िद अलैही वरत्तिलिल कुरआन तर्तीला। लेकिन उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम का कलमा तौहीद और रिसालत पढ़ने वाले मुसलमान जिन पर पांच वक्त नमाज फर्ज है, अब जिस वक्त हम नमाज पढ़ने के लिए तैयारी करते हैं, वुजू और उसके बाद मस्जिद में जाकर या घर में मस्जिद में जाकर नमाज अदा करेंगे तो 500 नमाज का सवाब जमात के साथ पढ़ेंगे, फिर मस्जिद में जाना पैदल या गाड़ी पर, फिर आना। कुछ जगह तो ऐसी हैं, काफ़ी दूर दूर मस्जिद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अब तो बहुत कसर से मस्जिद हो गई। हमारे बर्मिंघम में देखें यानी हर दूसरी तीसरी गली में मस्जिद है माशाल्लाह। गोया जे महसूस यही हो रहा है कि ये मुल्क जो है इस्लामी मुल्क है, ये मुल्क जो है ऐसे जैसे हमारा मुसलमानों का अपना मुल्क है, यानी हमें अपने दीनी मामलात में इस मुल्क में कोई पाबंदी नहीं है, यानी गवर्नमेंट की तरफ से कानूनी लिहाज से जहां हम चाहें गुंजाइश है, हालात साजगार हैं, हम परमिशन लेके मस्जिद बना सकते हैं, अदारा बना सकते हैं, कसर से बने हुए हैं, नमाजें पढ़ने की कोई पाबंदी नहीं, इबादत करने की कोई पाबंदी नहीं। लेकिन अब तो ये कोरोना जो वबा है जो तो पूरी दुनिया में है, मदीना शरीफ में, हर शरीफ में भी पाबंदी रही, अल्लाह अपने फजल से, अपने करम से, सरकार की रहमत से, अहले बैत रसूल के वसीला से, सहाबा इकबार के वसीला से अल्लाह इस वबा को हमसे दूर ले जाए और पूरी दुनिया को सुकून में, पूरी दुनिया सुकून से सांस ले। इस वजह से कारोबार भी और इबादत में मस्जिद में जाने की पाबंदी भी है। तो बहरहाल बताने का मकसद ये है, हम जब नमाज में आते हैं अपने घर में ही पढ़ें या नमाज में दाखिल हो गए तो गोया हम इस अंदाज से नमाज पढ़ रहे हैं कि अल्लाह हमें देख रहा है। यानी एक ये है कि नमाज इस अंदाज से पढ़ी जाए कि हम अल्लाह को देख रहे हैं, लेकिन हम तो कमज़ोर आदमी हैं, कमज़ोर इंसान हैं, लेकिन हम अल्लाह को नहीं देख रहे। लेकिन फिर ये तसव्वुर करें कि हम जिसकी इबादत कर रहे हैं, जिसकी बारगाह में खड़े हैं,
कयाम की हालत में हम तो उसे नहीं देख रहे, वो तो हमें देख रहा है। अल्लाह अल्लाह। जब हम नमाज अदा करते हैं या और इबादत करते हैं, यानी जो जो इसमें पढ़ा जा रहा है, जितना पढ़ा जा रहा है कुरान, तस्बीहात कसर से, वो अपनी जगह पर है। लेकिन जिसकी बारगाह में हम खड़े हैं, वो इरशाद फरमाते हैं, वही जासा आला का इबादी अन्नी फनी करीब, जब मेरा बंदा मुझसे मुझे पुकारता है, मुझसे मांगता है, मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ। फिर प्यारे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम भी फरमाते हैं, अब दुआ मुखुल इबादा, दुआ इबादत का मगज है। नमाज में भी दुआएं हैं, कोई शक नहीं, लेकिन ये याद रखें, नमाज हमने पढ़ ली, अब दुआ इस अंदाज से मांगे, आरजू इस अंदाज से करें, जुस्तजू इस अंदाज से करें, आजजी और इंतसारी के साथ, वो अहकमुल हाकिमीन राजी हो जाए, खुश हो जाए, तो वो हमें हमारी इबादत को भी कबूल कर ले और हमें अपने खजानों से, रहमतों से माला माल फरमा दे। नबी अलैहिस्सलाम का इरशाद है, जब भी दुआ करो पहले भी दुरूशी पढ़ो, बाद में भी दुरूशी पढ़ो, क्यों कि दुरूद शरीफ ना पढ़ा जाए इबादत के अव्वल में, इबादत के आखिर में, यानी दुआ में पहले भी और बाद में भी, वो इबादत आसमान और ज़मीन के दरमियान मुअल्लक रहती है, अहकमुल हाकिमीन की बारगाह में कबूल नहीं होती। तो इसलिए जब उसके प्यारे महबूब रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम की खिदमत आलिया में दुरूद व सलाम हम पढ़ लें, दुरूद पढ़ लें दुआ से पहले दुआ से बाद, अल्लाह करीम उस इबादत को कबूल कर, गोया दुरूद शरीफ की जो है ना वो स्टंप लग जाती है कबूलियत। तो नबी मुकर्रम शफी मोहतरम अलैहिस्सलाम जिसके सदके हमें ये कुरान मिला और नमाज मिली, रोज़ा मिला, हज मिला, ज़कात मिली, उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी पर हम दुरूद व सलाम पढ़ते हैं नमाज के बाद, और नमाज से पहले भी पढ़ लें कोई हर्ज नहीं। अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत मुस्तफ़ा पर हमें अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। नाचीज साहिबज़ादा मोहम्मद रफ़ी चिश्ती सियालवी, खतीब अली हजवेरी मस्जिद बर्मिंघम, सरपरस्ते आला पैगाम इश्क रसूल इंटरनेशनल, वस्सलाम।